आज हम आपको बताएंगे टाइप सी जैक कैसे लगाएं। ये हमारी दुकान पे आया था लग के कहीं से। हम इसमें पेस्ट लगा के इसे सोल्ड करेंगे। साफ़ करने के बाद इसको हल्की सी हीट देंगे पेस्ट लगा के। इस पे अब नया जैक बैठाएंगे हम। हीट हो रहा है नया जैक रखने के बाद आराम से हल्की सी हीट देंगे। ये आराम से बैठ जाएगा। चिमटी से दबाएंगे, बैठ गया है। उसको सोल्डिंग कर देंगे हम। आयरन से सोल्ड कर देंगे उल्टा करके, ताकि बढ़िया से चिपक जाए हमारा, कभी निकले ना। पीपीडी पेस्ट यूज़ करते हैं हम। ये हमारा जैक लग चुका है, देखो फ़ोन चार्ज हो रहा है। थैंक्स।